दूर किसी जंगल में पिंकी कौवी अपनी माँ के साथ रहती थी। ऐसे ही एक दिन पिंकी कौवी अपनी माँ से कहती है, माँ, मैं नहीं जाऊंगी नदी पर पानी पीने। वो दुष्ट कौवा बहुत तंग करता है। मुझे देखते ही वो सीटियाँ बजाने लगता है और तो और तरह तरह के गाना गाने लगता है। पिंकी मेरी बेटी, ऐसे कौवे से डरते नहीं बल्कि मुकाबला करते हैं। अगर ऐसे कौवे से डरोगी तो जिंदगी बहुत मुश्किल हो जाएगी। फिर पिंकी कौवी अपनी माँ की कहना मानकर नदी पर पानी पीने चली जाती है। बहुत देर से आई हो आप। आज मैं आपका सुबह से बैठकर यही इंतजार कर रहा हूँ। मैं काला कौवा हूँ, मैं सुंदर कौवा हूँ। बूढ़े कौवे, तुम्हारे घर में माए बहनें नहीं है। जाओ जाकर उन्हें तंग करो। हैं, माए बहनें तो हैं, लेकिन वो तुम्हारी तरह सुंदर नहीं। बेशरम बेगैरत बुढ़ा। ऐसे कहते हुए वो कौवी वहाँ से चली जाती है। शर्मा गई, सुंदर कौवी शर्मा गई। ऐसे कहते हुए कालू कौवा भी अपने घर चला जाता है। ओए कालू, तुम सुबह से गए हुए हो और तुम भोजन भी नहीं लाए। कहाँ थे तुम सुबह से? गोरी, क्या बताऊं, टुनटुनी चिड़िया को बहुत तेज बुखार था। उसने मुझे अपना दवा लेने भेजा था। गोरी, कोई नेकी का काम भी कर लेने दो मुझे। कालू कौवा अभी इतना ही बोला था, तभी वहाँ टुनटुनी चिड़िया आ जाती है। गोरी बहन, मेरा बेटा दाना नहीं खा रहा है। क्या कोई फल घर में है तो मुझे दे दो। टुनटुनी चिड़िया को देखकर कालू कौवा तो डर जाता है। वो अपना मुंह दूसरी तरफ घुमा लेता है। टुनटुनी, मेरे घर में फल कहाँ से आएगा? ये नखट्टू निकम्मा तो दाना बहुत मुश्किल से लाता है। और ऐसे ही टुनटुनी चिड़िया खाली हाथ वहाँ से चली जाती है। झूठे तुम तो कह रहे थे कि टुनटुनी चिड़िया को बहुत तेज बुखार है। वो तो अच्छी भली थी। ऐसे ही दूसरे दिन कालू कौवा मुंह अंधेरे उठ जाता है। गोरी, कहाँ है मेरी ऐनक, कहाँ है? तुम हर रोज इतना तैयार होकर आवारों की तरह कहाँ जाते हो? गोरी, आज मेरे पुराने दोस्त की शादी है। मैं तो उसकी शादी पर जा रहा हूँ। और ऐसे ही कालू कौवा सूट बूट पहन कर तैयार हो जाता है। पत्नी जी, थोड़ी सी खुशबू भी दे दो। कई दिनों से नहाया नहीं हूँ। फिर से कालू कौवा अपने घर से निकलता है। वो सीधा नदी पर जाता है। कबूतर भी नदी पर था, उसने पानी भी पी लिया था। कालू, जल्दी से पानी पियो और जल्दी से यहाँ से चले जाओ, क्योंकि फीमेल पंछियों का पानी पीने का टाइम हो गया है। तुम जाओ, मैं तो नहीं जाऊंगा। मुझे सब पता है, तुम यहाँ क्यों बैठते हो। और ऐसा बोलकर कबूतर वहाँ से चला जाता है। नैना, आज मेरे साथ चलो, मुझे डर लगता है। वो कौवा बहुत बुरा है। हाँ, मैं भी नदी के तरफ ही जा रही हूँ। चलो एक साथ चलते हैं। फिर नैना और पिंकी नदी के तरफ चले जाते हैं। ओहो, क्या बात है, तुम्हारी तरह तुम्हारी सहेली भी बहुत सुंदर है। छोटी मोटी आंखें, नीले नीले पंख, बिल्कुल परी लग रही है चश्मा लगाकर। न जाने तुम इतना डरती क्यों हो मुझसे। पिंकी सहेली, ये कौवा तो सच में बहुत आवारा है। नैना, तुम पानी पियो और इसकी बात पर ध्यान मत दो। ये आप क्या कह रही हैं? ध्यान तो देना पड़ेगा। पिंकी, मुझे गौर से देखो तो मैं किसी से कम नहीं हूँ। मेरा रंग तो तुमसे ज्यादा काला है और चोंच भी तुम जैसी तेज। इतने में वहाँ टुनटुनी चिड़िया पानी पीने आ जाती है। टुनटुनी को देखकर कालू कौवा झाड़ियों में छुप जाता है। आंटी, वो हमें बहुत तंग करता है। हर रोज मुझे देखकर गाना गाता है। उसकी जवान पत्नी है घर पर और डोरियां डाल रहा है दूसरी कौवी पर। आप मेरे साथ चलो और उसकी पत्नी को बताओ, वो सीधी करेगी इसे। फिर पिंकी कौवी टुनटुनी चिड़िया के साथ गोरी कौवी के घर जाती है।
आंटी जी, आपका पति हर समय हमें तंग करता है। मैं जब भी नदी पर पानी पीने जाती हूँ, वो मुझे देखकर गाना गाता है। बहुत निकम्मा है आपका पति, और तो और सीटियाँ भी बजाता है। अच्छा, तो अब मैं समझी कि एक आलू का बच्चा इसलिए रोज रोज तैयार होकर नदी पर जाता है। आप जाओ और देखना मैं इसे कैसे सीधा करती हूँ। ऐसे ही शाम को जब कालू कौवा घर आता है तो गोरी उससे कहती है, कल मैं अपनी माँ के पास जा रही हूँ, 2 दिन मैं वहीं रहूँगी। हाँ, मिलाओ तुम अपनी माँ से। 2 क्या, मैं तो कहता हूँ 4 दिन रह के आना अपनी माँ के पास। फिर से गोरी कौवी मन ही मन में सोचती है, तुम्हें तो मैं कल बताऊंगी निकम्मा कालू। और दूसरे दिन गोरी कौवी घर से निकल जाती है। वो नदी पर जाकर बैठ जाती है। आज तो गोरी भी घर पर नहीं है। आज तो बहुत मजा आएगा पिंकी को छेड़ने में। जल्दी जल्दी नदी पर जाता हूँ। और कालू कौवा जल्दी जल्दी नदी के तरफ चला जाता है। नैना, आज बहुत मजा आने वाला है। आज उस बुढ़े कौवा की सीधा करने वाली पत्नी आएगी नदी पर। आज वो कालू कौवा पिटेगा अपनी पत्नी से। फिर से पिंकी कौवी और नैना नदी के तरफ चले जाते हैं। पिंकी थोड़ी दूर पर बैठ जाती है। ओ मेरी रानी, मेरे साथ चलो, आज घर में कोई भी नहीं है। मैं तुम्हें मेवा मलाई खिलाऊंगा। क्यों, तुम्हारी पत्नी कहाँ है आज? ओ बुढ़ी कौवी अपनी माँ के पास गई हुई है आज। ऐसा कहते हुए कालू कौवा फिर से गाना गाना शुरू कर देता है। तभी पीछे से गोरी कौवी आ जाती है। अगर तुम कालू कौवा हो तो मैं भी गोरी कौवी हूँ। बुढ़े निकम्मे, शर्म नहीं आती। मामा, मैं तो मजाक कर रहा था गोरी। मगर गोरी कौवी कालू की खूब धुलाई करती है। और उस दिन के बाद कालू कौवा कभी नदी पर पानी पीने नहीं आता और खुशी खुशी अपना जिंदगी बिताने लगते हैं।